Name of the topic: reactivity towards the air of the elements of the group number 14. Boron is unreactive in a crystalline form. Boron is present in a crystalline form, then it's unreactive towards the air. Aluminum forms a very thin oxide layer on the surface which protects the metal from the further attack. First layer ही aluminum oxide बन जाता है, जो shining करता है. Aluminum की surface देखना shining करेगा. तो उसके surface पे पहला ही layer होता है aluminum oxide. और that itself protect the inner parts. Okay, उसके बाद के layer जो inner layer है, उसको वो protect करता है. Surface पे always aluminum oxide का layer होगा. Amorphous boron and aluminum metals on heating in the air form B2O3 and Al2O3 respectively. Normally तो reaction सिर्फ aluminum करता है. बट एल्यूमिनियम और बोरोन को दोनों को हीटअप किया जाए तो दैट दे आर कन्वर्ट्स इनटू ऑक्साइड फॉर्म दैट इज B2O3 एंड Al2O3 विद डाई नाइट्रोजन एट द हाई टेम्परेचर दे फॉर्म नाइट्राइड्स लाइक एलिमेंट प्लस ऑक्सीजन तो E2O3 टाइप का ऑक्साइड बनेगा उनका और एलिमेंट प्लस नाइट्रोजन दैट मीन्स EN नाइट्राइड बनेंगे जैसे जस्ट फॉर एग्जाम्पल AlN या तो फिर BN बोरोन नाइट्राइड एल्यूमिनियम नाइट्राइड. The nature of these oxides varies down in the group. अब ग्रुप में डाउन जाते हो तो ऊपर क्या होता है नॉन मेटल वहां से लेके क्या जाता है मेटल. नॉन मेटल ऑक्साइड्स आर एसिडिक इन नेचर और मेटल ऑक्साइड्स आर बेसिक एंड देयरफॉर नेचर ऑफ दिस ऑक्साइड्स वेरीज डाउन इन द ग्रुप. बोरॉन ट्राइऑक्साइड इज अ बिकॉज बोरॉन इज नॉन मेटल इट रिएक्ट्स विद द बेसिक. किसके साथ रिएक्शन करेगा बेसिक यानी मेटालिक ऑक्साइड फॉर्मिंग द मेटल बोरेट्स. बोरेन बोरेन ऑक्साइड जब रिएक्शन करेगा तो मेटल बोरेट सॉल्ट बनाएगा. एल्यूमिनियम एंड गैलियम ऑक्साइड्स आर एम्फोथेरिक एंड दोस ऑफ इंडियम एंड थेलियम. पहला एसिडिक नॉन मेटल फिर बाकी के दो सेमी मेटल्स मेटलॉइड्स दैट मींस एम्फोथेरिक और लास्ट टू इंडियम एंड थेलियम दे आर मेटल. मेटल यानी कि उनके ऑक्साइड बेसिक इन द प्रॉपर्टी. दिस इज ऑल अबाउट ऑक्साइड्स व्हेन रिएक्ट विद द एयर. रिएक्टिविटी टुवर्ड्स द एसिड एंड अल्कलीज. Boron does not react with the acid and alkalis even at the which temperature? Moderate temperature. But aluminum dissolved in a mineral acid and aqueous alkali as well as just shows the which nature? Amphoteric character. Amphoteric character that means reaction with the both acid as well as base. Kabhi kabhi acid jaisa behave karta hai, kabhi kabhi base jaisa behave karta hai. And that's why it is known as amphoteric character. Aluminum dissolved in a diluted acid mein directly dissolved ho jata hai. And which gas? Acid they always liberate hydrogen gas. Okay, so aluminum plus 6HCl that aluminum converts into Al plus 3 by losing electron and that electron is taken by H plus Cl minus that electron taken by H plus and converts into H2 hydrogen gas or Cl minus remove. In short ye dono mix ho gaye banaye gaye AlCl3 how much time how much more 2 more. However, then concentrated nitric acid yani HNO3 and acid renders the aluminum passive by forming a protective oxide layer on the surface. Aluminum HCl mein dilute ho jata, dissolved ho jata. Then, but when jab hum HNO3 pe rakhte hain, to HNO3 mein uska oxide remove hota hai. HNO3 mein se oxygen remove hota hai. Oxygen remove hoga, to aluminum oxygen ke saath kya karega? Reaction. Kya banayega? Al2O3 एल्यूमिनियम ऑक्साइड और एल्यूमिनियम का ऑक्साइड का लेयर खुद को भी क्या करता है प्रोटेक्ट करता है तो आगे रिएक्शन होगा नहीं. एक बार लेयर लग गई तो आगे रिएक्शन नहीं होगा. एल्यूमिनियम रिएक्ट्स विद द एक्वेसियस अल्कली एंड लिबरेट व्हाट डाइहाइड्रोजन गैस. सो जनरली मेटल्स जो होते हैं ना दे रिएक्ट विद द एसिड एंड लिबरेट विच गैस डाइहाइड्रोजन और नॉन मेटल जो होते हैं ना दे रिएक्ट्स विद द अल्कली एंड लिबरेट विच गैस डाइहाइड्रोजन. एल्यूमिनियम आल्सो रिएक्ट्स विद द एक्वेसियस सॉल्यूशन ऑफ अल्कली एंड लिबरेट्स विद गैस डाइहाइड्रोजन लाइक एल्यूमिनियम प्लस NaOH बट विद वाटर 6H2 होना चाहिए. देन OH एंड Al प्लस इसमें भी 6OH माइनस होगा और 6 क्या होगा H प्लस 2 एल्यूमिनियम 6 इलेक्ट्रॉन रिमूव करके किस में कन्वर्ट हो जाएगा
2 Al plus 3. Now this 6 electron taken by 6 H plus converts into, and 6 OH minus, here there is a 2 OH minus, total 8 OH minus, 2 aluminum and 2 Na, AlOH4 2 Na, मतलब ये 2 हो गया Na, 2 फोर 8 OH हो गया, 2 एल्यूमिनियम हो गया, दैट इज सोडियम, Na का नाम हुआ सोडियम, फिर इसमें 4 OH मतलब टेट्राहाइड्रोक्सो एल्यूमिनियम का एल्यूमिनेट 3, उसका ऑक्सीडेशन नंबर, रोमन नंबर में जो दिया है उसका क्या है, ऑक्सीडेशन नंबर, दैट मींस के एल्यूमिनियम शोज बोथ द प्रॉपर्टी विद द एसिड आल्सो इट रिएक्ट्स एंड विद द बेस आल्सो इट रिएक्ट्स, दैट्स व्हाई एल्यूमिनियम इज कंसीडर्ड एज अ एम्फोथेरिक इन नेचर. रिएक्टिविटी टुवर्ड्स द हैलोजन, दिस एलिमेंट रिएक्ट्स विद द हैलोजन टू फॉर्म ट्राइहैलाइड, दैट इज व्हाट एक्सेप्ट टीएलआईट, थेलियम से फायोडाइड नहीं बनाता, ट्राइआयोडाइड नहीं बनाता, बाकी सब ट्राइहैलाइड बना देते हैं. लाइक एलिमेंट का ई व्हेन रिएक्ट्स विद द एलिमेंट ई व्हेन रिएक्ट्स विद द 3x2 दैट इज कन्वर्ट्स इनटू 2ex3 एल्यूमिना, सॉरी एलिमेंट ट्राइहैलाइड. अगर एल्यूमिनियम होता तो AlCl3, अभी देखा था ना हमने, एलिमेंट की जगह पे Al और X की जगह पे Cl, X यानी हेलोजन कोई भी हो सकता है, फ्लोरीन क्लोरीन ब्रोमीन आयोडीन. वाइट फ्यूम्स अपीयर अराउंड द बॉटल ऑफ एनहाइड्रस एल्यूमिनियम क्लोराइड, गिव द रीजन, एनहाइड्रस एल्यूमिनियम क्लोराइड इज अ पार्शियली हाइड्रोलाइज, एल्यूमिनियम क्लोराइड जो है वो क्या है, एनहाइड्रस एल्यूमिनियम क्लोराइड इज पार्शियली हाइड्रोलाइज विद द एटमोस्फियर मॉइस्चर. एनहाइड्रस एल्यूमिनियम क्लोराइड AlCl3 को अगर एटमोस्फेयर में रखते हो तो एटमोस्फेयर में मॉइस्चर में कौन होता है, H2O, ओके, उसके साथ रिएक्शन करेगा और क्या करेगा, कौन सा गैस लिबरेट करेगा, यहाँ से H और यहाँ से HCl, HCl लिबरेट करेगा एंड मोस्ट HCl अपीयर्स वाइट इन अ कलर, ओके, जो मॉइस्चर के साथ HCl रिएक्शन होता है वो कौन से फिल्म में दिखता है, वाइट फिल्म में. इंपॉर्टेंट ट्रेंड एंड एनोमियस प्रॉपर्टीज ऑफ द बोरॉन, देखो ए थ्योरी इस टाइप की थ्योरी काफी जगह पे आएगी, मतलब अभी पी ब्लॉक में तो पढ़ी रहे, एस ब्लॉक में भी आएगी, एस ब्लॉक ऑलरेडी आगे का चैप्टर बट मैंने अभी स्किप किया है. देन तो एनोमियस बिहेवियर ऑफ फर्स्ट फर्स्ट एलिमेंट और व्हाट इज दैट, बोरॉन, बोरॉन का एनोमियस बिहेवियर, व्हाट इज डिफरेंट देन अदर एलिमेंट ऑफ ग्रुप के बाकी के एलिमेंट से डिफरेंट होगा. सो सर्टेन इंपॉर्टेंट ट्रेंड्स can be observed in the chemical behavior of the group number 13 elements. The trichlorides, bromides and iodides of this element being a covalent in a nature and hydrolyzed in a water. Is group ke sare elements ke trichloride, bromide, iodide. Okay, kaun se nature mein dikhne milte hai? Covalent. Aur sab sab hote bhi kya hai? Hydrolyzed ho jate hai. Water molecule ko absorb kar liye. Species like a tetrahedral. Tetrahedral like MOH4 माइनस, जब भी कोऑर्डिनेशन नंबर 4 रहता है तो टेट्राहेड्रल शेप बनता है, देन एंड इट्स अ कॉम्प्लेक्स एंटिटी अगेन, सो MOH4 माइनस एंड ऑक्टाहेड्रल दैट इज MH2O6 3 प्लस, यहां पे कोऑर्डिनेशन नंबर कितना है 6, ऑक्टाहेड्रल एक्सेप्ट इन बोरॉन एग्जिट्स इन अ विच मीडियम, बाकी सब लोग ऐसे टेट्राहेड्रली और ऑक्टाहेड्रली प्रेजेंट होते हैं, किसको छोड़ के, तो ये बोरॉन का डिफरेंट प्रॉपर्टी हो गया. नंबर टू, द मोनोमेरिक ट्राइहैलाइड बीइंग इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट, मोनोमेरिक यानी कि सिंगल यूनिट ट्राइहैलाइड का, वो ऑलवेज इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट होता है क्योंकि इनके पास 3 ही इलेक्ट्रॉन होते हैं, और ट्राइहैलाइड बनाए मतलब कि वापस 3 इलेक्ट्रॉन मिलेंगे, तो टोटल कितने हुए 6, ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए कितने चाहिए 8, बट 6 यानी कि इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट एज अ स्ट्रॉन्ग लुईस एसिड, ऑल आर एक्ट एज अ व्हाट, स्ट्रॉन्ग लुईस एसिड, व्हाई, they have a 6 electron and that's why they have capacity to accept 2 electron, accepting of electron suggesting Lewis acid characteristics. Boron trifluoride, that is what, BF3, easily reacts with the Lewis base such as NH3 to complete the octet around the boron, BF3 plus NH3, to N apne 2 electron kisko dega, boron ko, NH3 gives its electron to BF3. इसीलिए BF3 किसके साथ कंबाइन हो गया, NH3. इट इज ड्यू टू द एब्सेंस ऑफ डी ऑर्बिटल दैट मैक्सिमम कोवेलेंस ऑफ द बी इज व्हाट, 4. बाकी के एलिमेंट्स अपना कोवेलेंस 6 तक ले जा सकते हैं, इंट्रोडक्शन में ही पढ़ा था हमने, देन 6 तक किसकी वजह से ले जा सकते हैं, ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ डी ऑर्बिटल, व्हिच ऑर्बिटल
डी, बट यहाँ पे बोरॉन के पास सिर्फ सिर्फ एस एंड पी ही है, देर इज अ नो चांस ऑफ डी, बाय बिकॉज बोरॉन के टू एस इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में बात करें तो टू एस टू पी वन आउटर मोस्ट में, तो टू डी इज नॉट पॉसिबल, टू डी इज नॉट पॉसिबल, दैट्स वाई बोरॉन का मैक्सिमम कोवेलेंस कहाँ तक है, फोर, सिंस द डी ऑर्बिटल नॉट अवेलेबल विथ एल्यूमिनियम एंड द अदर एलिमेंट द मैक्सिमम कोवेलेंस कैन बी एक्सेप्टेड बियॉन्ड दी फोर, इसका फोर तक है बाय बिकॉज डी ऑर्बिटल आर नॉट अवेलेबल, बट डी ऑर्बिटल आर अवेलेबल फॉर वॉट, बोरॉन के नीचे कौन है, एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम के बाद गैलियम इंडियम थेलियम, उनके लिए डी ऑर्बिटल अवेलेबल है, दैट्स व्हाई उनका जो कोवेलेंस है वो बियॉन्ड फोर, बियॉन्ड फोर दैट मींस फोर से ज्यादा है। मोस्ट ऑफ द अदर मेटल हैलाइड्स लाइक AlCl3 आर डाइमराइज्ड थ्रू द हैलोजन ब्रिज, दैट इज Al2Cl6, प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा था हमने, एक AlCl3 दूसरा AlCl3 Cl और Al के बीच में ब्रिज बना था, उसको बोलते हैं Cl के थ्रू ज्वाइंट हुए थे, उसको बोलते हैं हैलोजन ब्रिज। द मेटल स्पीसीज कंप्लीट इट्स ऑक्टेट बाय एक्सेप्टिंग द इलेक्ट्रॉन फ्रॉम हैलोजन इन द केस ऑफ हैलोजन ब्रिज मॉलिक्यूल्स, जो हमने Al2 6 पढ़ा था ना, इरा, जिसमें मैंने यहाँ पे एरो ड्रॉ किया था खुद कि ये हैलोजन के इलेक्ट्रॉन कौन देगा, और सॉरी हैलोजन अपना इलेक्ट्रॉन किसको देगा, एल्यूमिनियम को, यहाँ पे भी एल्यूमिनियम को, इसलिए दो अलग अलग स्पीसीज थे, उसको ज्वाइन हुआ ए हेलोजन के इलेक्ट्रॉन से, इसलिए उसका नाम दिया गया हेलोजन ब्रिज। बोरॉन इज अनस्टेबल इन द फॉर्म ऑफ BF6 3-, एक्सप्लेन, बोरॉन का कोवेलेंसी मैक्सिमम कितना था, यहाँ पे क्या कर दिया, पॉसिबल है, सो ड्यू टू नॉन अवेलेबिलिटी ऑफ डी ऑर्बिटल बोरॉन इज अनेबल टू एक्सपांड इट्स ऑक्टेट एंड देयरफॉर मैक्सिमम कोवेलेंस ऑफ द बोरॉन कैन नॉट बी एक्सीड फोर, फोर से ज्यादा होगा नहीं। सम इंपॉर्टेंट कंपाउंड्स ऑफ द बोरॉन, सम यूजफुल कंपाउंड ऑफ द बोरॉन आर बोरेक्स, ऑर्थोबोरिक एसिड एंड डायबोरिन, तीनों के बारे में पढ़ने वाले हैं। पहले बात करते हैं बोरेक्स की, इट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट कंपाउंड ऑफ द बोरॉन एंड इट इज अ वाइट क्रिस्टलाइन सॉलिड, कौन सा सॉलिड है, वाइट क्रिस्टलाइन, और फॉर्मूला N2 विचारो साथ 10 पानी पी लो, वो अगर अभी जो है, सो दैट इज Na2B4O7 इनटू 10H2, इन फैक्ट इट कंटेन्स दी टेट्रा न्यूक्लियर यूनिट्स, टेट्रा न्यूक्लियर यूनिट्स मतलब, ओके, टेट्रा न्यूक्लियर यूनिट्स लाइक दिस वन, B4O5OH4-, एंड करेक्ट फॉर्मूला देयरफॉर Na2B4O5OH4 8H2, ये जो 10H2 वाला है ना उसमें से Na2 आ गया, नाउ B4 का B4 आ गया, नाउ ये जो 7O है और यहाँ पे एक O है, सॉरी 10 है, टोटल कितने हैं इसके, 10 और ये 7, टोटल कितने हुए, 70, उसमें से 5 इधर 4 इधर, 9 और 8 किसके अंदर, वाटर मॉलिक्यूल्स के अंदर, देन टोटल हाइड्रोजन कितने हैं 20, तो उसमें से 4 इधर और 8 2 16 इधर, तो ये एक्चुअली में केमिकल फॉर्मूला ये वाला है, कंपोजिशन फॉर्मूला, ये जस्ट केमिकल फॉर्मूला है और दिस इज द स्ट्रक्चर फॉर्मूला, कि ब्रैकेट के अंदर है B4O5OH4, ब्रैकेट के बाहर है Na+2, इन शॉर्ट Na+ दो बार और ए विथ 8H2 वाटर मॉलिक्यूल। व्हेन बोरॉक्स इज डिसॉल्वड इन अ वाटर टू गिव अन अल्कलाइन सॉल्यूशन, अगर बोरेक्स को वाटर के अंदर डिसॉल्व किया जाए तो Na2B4O7 वाटर के अंदर डिसॉल्व होगा, तो दैट Na कन्वर्ट्स इनटू NaOH एंड बाकी क्या बचा, यहाँ पे से HOH, दो OH चले गए, इन शॉर्ट यू कैन डायरेक्टली कैलकुलेट Na2 निकल गया, दो O निकल गया और दो H निकल गए, अब वो कितने थे, 7 7 14, कितने निकल गए, कितने बाकी बचे, 12, हाइड्रोजन कितना है 14, उसमें से कितना निकल गया, दो, कितना बाकी बचा 12, और बोरॉन कितना है 4, तो हम ऐसे लिख सकते हैं BOH थ्राइस, कितनी बार लिख सकते हैं ना, बोरॉन कितना था 4, तो ऐसा लिख सकते हैं, तो ये 4 कहाँ ले ले, आगे ले ले, तो ये 4, अब BOH3 को लिख सकते हैं H3BO3, दैट इज विच एसिड, ऑर्थोबोरिक एसिड। ऑन हिटिंग द बोरेक्स इट फर्स्ट लूसेस वाटर मॉलिक्यूल्स, 10 वाटर मॉलिक्यूल थे ना उसके पास,
तो अगर थोड़ा सा भी हीट करेंगे तो उसके अंदर जो वाटर मॉलिक्यूल्स है वो क्या हो जाएंगे, लिबरेट हो जाएंगे, वेपर बन जाएंगे एंड स्वेल अप. ऑन फर्दर हीटिंग इट टर्न्स इनटू द ट्रांसपेरेंट लिक्विड व्हिच सॉलिडिफाइड्स इनटू अ ग्लास लाइक मटेरियल नोन एज बोरेक्स बेड. जैसे कि Na2B4O7 10H2 हीट अप करोगे तो 10 वाटर मॉलिक्यूल निकल गए, Na2B4O7 सोडियम मेटा बोरेट. बट अगेन आप इसको हीट करोगे तो एक ग्लास लाइक स्ट्रक्चर बनेगा, दैट इज नोन एज बोरिक. ओके, व्हेन सॉलिडिफाइड इनटू अ ग्लास लाइक मटेरियल देन इट इज नोन एज बोरेक्स बेड. और अकॉर्डिंग टू केमिकल IUPAC नेम इट्स अ बोरिक एनहाइड्राइड. Na2BO2 मिला या से डिकम्पोज करने से दूसरा क्या मिलेगा, B2O3. B2O3 इज नोन एज बोरिक एनहाइड्राइड. द मेटाबोरेट्स ऑफ ट्रांजिशन मेटल्स हैव कैरेक्टरिस्टिक्स कलर्स एंड देयरफॉर बोरेक्स बेड टेस्ट कैन बी यूज्ड टू आइडेंटिफाई देम इन अ लेबोरेटरी. अलग अलग ट्रांजिशन मेटल के क्या हो सकते हैं, मेटाबोरेट्स हो सकते हैं, सोडियम मेटाबोरेट्स, फिर ट्रांजिशन मेटल में बोला है, एक्चुअली में हमने सोडियम मेटाबोरेट्स बोला, बट ट्रांजिशन मेटल्स में तो आता है स्कैटी विक्रम फैकोनी कॉपर जिंक क्रोमियम आ सकता है. ओके, एफई आयन आ सकता है. तो ये हर एक का कलर अलग अलग होता है एंड दैट्स व्हाई लेबोरेटरी में उसके कलर से हम पहचान पाते हैं कि कौन सी एलिमेंट्स का बोरेट है. फॉर एग्जाम्पल व्हेन बोरेक्स इज हीटेड इन अ विच बर्नर, बंसन बर्नर फ्लेम विद द COO कोबाल्ट ऑक्साइड ऑन द लूप ऑफ प्लेटिनम वायर अ ब्लू कलर ऑफ CO(BO2)2 बेड इज फॉर्म्ड. ओके, CO दैट मीन्स कोबाल्ट, क्लियर. और जो H3BO3 था ना वो वाले में से क्या आया, BO2 बोरॉन डाइऑक्साइड. और दैट्स व्हाई वी कैन कंक्लूड दैट अगर ब्लू कलर मिलता है तो हमें क्या कंक्लूजन मिलेगा कि अंदर कौन सा मेटल है, CO यानी कि कोबाल्ट. डिटेक्शन में यूज किया जाता है. दैट इज ऑल अबाउट बोरेक्स. बात करते हैं ऑर्थोबोरिक एसिड. ऑर्थोबोरिक एसिड यानी अभी हमें प्रोडक्ट में मिला था आगे के केमिकल रिएक्शन में, दैट इज H3BO3. इट्स अ वाइट क्रिस्टलाइन सॉलिड. कौन सा सॉलिड है, वाइट क्रिस्टलाइन, विच इज सॉफ्टी टच. उसका टचिंग जो है वो सॉफ्ट जैसा है. एंड इट इज अ स्प्रिंगली सॉल्युबल इन अ वाटर बट हाईली सॉल्युबल इन अ हॉट वाटर. वाटर के अंदर तुरंत सॉल्युबल तो हो ही जाता है, सॉरी स्प्रिंगली दैट मीन्स कम सॉल्युबल होता है, बट अगर आप थोड़ा सा हॉट वाटर कर दो तो ज्यादा सॉल्युबल होता है. इट कैन बी प्रिपेयर्ड बाय एसिडिफाइंग एक्विसस सॉल्यूशन ऑफ बोरेक्स. अभी वही देखा था ना Na2B4O7, बट थोड़ा अलग वे से देखा था, अपसाइड भी बना था ये वाला है ना, 7H2O के साथ रिएक्शन होता है तब जाके वो क्या देता है, अल्कलीपस ऑर्थोबोरिक एसिड. यहाँ पे हमें एसिड के साथ रिएक्शन करवाना है, किसके साथ, एसिड के साथ, इन एक्वेशियस मीडियम यानी कि वाटर मॉलिक्यूल्स के प्रेजेंस में. तो Na जो है Na2 क्या बना देगा, NaCl. सो क्या बना देगा, NaCl. कितने बन गए, 2 NaCl बन गए. B कितने बचे, अगेन वही आएगा कैलकुलेशन आपका, B कितना बचा, 4. ऑक्सीजन 7 एंड 5 कितने थे, 12. यहाँ पे तो कुछ निकला नहीं ना, ऑक्सीजन कितना बचा, 12. फिर बाकी कौन बचा, हाइड्रोजन. हाइड्रोजन यहाँ पे कितना है, 2. 5 2 सा, तो हाइड्रोजन कितना बचा, 12. वही आया H12O12B42. उसके लिए क्या बनाया था, मैंने पहले ऐसा बनाया था BOH3 ऐसे लिख के, BOH3 पे ऐसे 4 लिखा था, तो वो 4 मोल यहाँ पे ले ली. इट इज ऑल्सो फॉर्म बाय हाइड्रोलिसिस यानी कि रिएक्शन विद द वाटर और डायल्यूट एसिड. उसका रिएक्शन करवाया जाता है किसके साथ, वाटर के साथ या तो फिर डायल्यूट एसिड के साथ ऑफ मोस्ट ऑफ द बोरेन कंपाउंड्स. किसका रिएक्शन करवाना है, मोस्ट ऑफ द बोरेन कंपाउंड्स लाइक हैलाइड हाइड्राइड्स. देन इट हैज अ लेयर स्ट्रक्चर इन द विच BO3 यूनिट्स आर जॉइंड बाय विच बॉन्ड, हाइड्रोजन बॉन्ड एज शोन इन द फिगर. दिस वन BO3 मिला, ये BO3 और ये साथ में क्या है, H. अभी हमारा कॉमन फॉर्मूला ऐसा ही था ना, HBO3 था ना, दिस इज द H एंड BO3. लाइक वाइज सब में होगा, ये BO3 है और ये वाला कौन, H. बट इन शॉर्ट ABO3 का जो ऑक्सीजन है वो यहाँ पे किसके साथ ज्वाइंट है, यहाँ पे किसके साथ ज्वाइंट है, हाइड्रोजन. दिया गया है आपको कि इन द BO3 यूनिट द स्ट्रक्चर आर सॉरी स्ट्रक्चर इन विच प्लेनर BO3 यूनिट आर ज्वाइंट बाई विच बॉन्ड, हाइड्रोजन बॉन्ड एज शोन इन द फिगर, जो हमने देखा. बोरिक एसिड इज अ वीक मोनोबेसिक एसिड, जो अपने में से एक ही H+ को लिबरेट कर पाए उसको बोलते हैं मोनोबेसिक. क्या बोलते हैं,
मोनोबेसिक, तो बोरिक एसिड इज अ वीक मोनोबेसिक एसिड. इट इज अ नॉट प्रोटोनिक एसिड बट एक्ट एज अ विच एसिड, लुईस एसिड. वो प्रोटोनिक एसिड नहीं है, दैट मीन्स की इट हैज नॉट कैपेबिलिटी टू रिप्लेस द एच प्लस, टू डोनेट द एच प्लस, बट इट इज द लुईस एसिड इंस्टेड ऑफ दैट, एंड दैट्स वाई एक्सेप्टिंग द इलेक्ट्रॉन फ्रॉम द हाइड्रोक्सिल आयन. खुद लुईस एसिड है, दैट मीन्स की दूसरे के इलेक्ट्रॉन अपने में क्या करेगा, एक्सेप्ट. बी ओ एच थ्राइस प्लस एच ओ एच एच टू गिव्स वॉट, बी ओ एच फोर माइनस प्लस एच थ्री ओ प्लस. ओके, बी ओ एच थ्री में से क्या हुआ, एच ओ एच, इसमें से एच ने अपना ऑक्सीजन, सॉरी माई मिस्टेक, यहां से अपना हाइड्रोजन कहा गया, बी ओ एच थ्राइस का हाइड्रोजन कहा गया एच टू ओ में, एच टू ओ में हाइड्रोजन जाएगा तो क्या बन गया. ओके, अब शांति से समझो, एच ओ एच एच ओ एच दो मोल है ना, तो दो मोल में से आपको पता है कि एक बार तो एच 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 सॉरी एच एच ओ क्या बन गया, एच टू ओ. ये एच टू ओ जो बना उसमें से एच प्लस जाएगा तो क्या बन गया, एच थ्री ओ प्लस बन गया. अब यहां से एच प्लस गया, दूसरा एक एच प्लस है, मतलब अभी ओ एच ओ एच है ना, तो टोटल कितने ओ एच है, एक दो और तीन. चलो इसका एच गया, अब इसका क्या बचा, ओ. वो ओ यहां पे रख दे तो ओ एच ओ एच, ये तो पूरा खत्म हो गया, और ये दो ओ एच, टोटल कितने ओ एच हुए, फोर ओ एच हुए, दैट कंबाइंस विथ व्हाट, बोरॉन. ऑन हीटिंग द ऑर्थोबोरिक एसिड, अगर आप ऑर्थोबोरिक एसिड को हीट अप कर दो, करते हो एट अ विच टेम्परेचर, 370 केल्विन टेम्परेचर, इट फॉर्म्स मेटाबोरिक एसिड. धीरे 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 कंबाइन होता जाएगा और क्या बनाता जाएगा, मेटाबोरिक एसिड एच बी ओ टू, विच ऑन फर्दर हीटिंग एल्ड्स टू बोरिक ऑक्साइड. तो दिस इज द विच एसिड, बोरिक एसिड, ऑर्थोबोरिक एसिड, अगर उसको हीटअप किया तो बना एच बी ओ टू, एच बी ओ टू इज वॉट, मेटाबोरिक एसिड, और अगर उसको हीटअप किया तो आपको क्या मिलेगा, बोरिक ऑक्साइड, दैट इज बी टू ओ थ्री. भाई बोरिक एसिड कंसिडर एज अ वीक एसिड बिकॉज इट इज नॉट एबल टू रिलीज विच आयन, एच प्लस आयन बाय इट्स ऑन, इट रिसीव्स द ओ एच माइनस आयन फ्रॉम द वॉटर मॉलिक्यूल टू कंप्लीट इट्स ऑक्टेट इन द सॉरी इन टर्न रिलीज द एच प्लस आयन. वो एच प्लस आयन रिलीज करने से अच्छा कौन से आयन गेन करना चाहता है, ओ एच माइनस, कहां से, वॉटर मॉलिक्यूल में से. आया समझ में. डाइबोरेट लास्ट एलिमेंट्स, लास्ट कंपाउंड ऑफ दी बोरोन, दैट इज बी टू एच सिक्स, जस्ट लाइक दिस वन बी एच थ्री, लेकिन उसका डायमर, डायमर यानी क्या हो गया, बी टू एच सिक्स, एल सी एल थ्री था ना उसके जैसा है. द सिंपलेस्ट बोरोन हाइड्राइड, बोरोन एंड देन हाइड्रोजन इज यू नो नेगेटिव साइड, सो इट्स बोरोन हाइड्राइड इज नॉन एज डाइबोरेन. इट इज प्रिपेयर्ड बाई ट्रीटिंग द बोरोन ट्राइफ्लोराइड with AlIALH4 in a diethyl lithium aluminum hydride के साथ ट्राईफ्लोरो अदरवाइज बोरॉन ट्राईफ्लोराइड का BF3 का रिएक्शन करेंगे. Now what is the lithium aluminum hydrides? It's a reducing agent. Which agent? Reducing. That means it gives hydrogen. क्या देगा वो? Hydrogen. किसको? BF3 को. And that's why BF3 converts into B2H6 3. ओके, B2H6 वो और कुछ नहीं है, 2 × 2 BH3 है तो BH3, लेकिन कितनी बार, दो बार. इन शॉर्ट यू विल गेट 4 mole BH3. तो इन शॉर्ट देखो 4 mole BF3 था, उसमें से आपको क्या मिला, 4 mole BH3, सिर्फ F को निकाल के क्या लाना है, H. जो F निकलेगा वो दो मेटल लिथियम एंड एल्यूमिनियम, लिथियम में Li प्लस होता है, क्लोरीन का F माइनस, लिथियम के साथ क्या बनाएगा AlIAF, और एल्यूमिनियम का क्या होता है एल प्लस थ्री एफ माइनस, थ्री कहा जाएगा नीचे क्या बन गया, सॉरी एल एफ थ्री. आया समझ में, सिंपल है. बी एफ थ्री उसका रिएक्शन करवाना है हमें किसके साथ, एल्यूमिनियम लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड, इसके 4 mole, इतना याद रख लो. तो बी का बी, एफ निकल के कौन आ जाएगा, एच. ओके, तो 4 BH3 क्लियर हुआ, प्लस लिथियम क्या बनाएगा LIF, और एल्यूमिनियम क्या बनाएगा AlF3.
AlF3, बोलो कोई डाउट अप टू नाउ? ऐसे कितने एल आई थे? थ्री, दैट्स व्हाई इट्स अ थ्री एल आई. और कितने एल थे? थ्री, तो थ्री एल एफ थ्री. ओके, एफ अपने आप बैलेंस हो जाएगा. थ्री थ्री सा 9 एंड 3 12, 4 3 सा 12. कन्वीनियंट लेबोरेटरी मेथड फॉर द प्रिपरेशन ऑफ डाइबोरेन इन्वॉल्व द ऑक्सीडेशन ऑफ सोडियम बोरो हाइड्राइड विद द आयोडीन. अप टू नाउ हमने जो मेथड देखे उससे अलग लेबोरेटरी में प्रोडक्शन मेथड से पूछा कि लेबोरेटरी में कैसे बनाया जाता है डाइबोरेन, तो आपको यही लिखना है. सोडियम बोरोहाइड्राइड Na(BH4) लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड था ना, वैसे जैसा उसके जैसा ही सोडियम बोरोहाइड्राइड Na(BH4) आयोडीन के साथ रिएक्शन करेंगे. आयोडीन के साथ रिएक्शन करेंगे ना, तो बोरॉन कितने हैं? दो. तो एक्चुअली में BH3 डाई बोरेन हाइड्राइड ऐसा होता है ना, बट डाई बोरेन यानी उसके दो मॉलिक्यूल्स कितने हो जाएंगे? B2H6 और दो Ni के साथ क्या बना देंगे? 2 Ni. बाकी कौन बचेगा अब? हाइड्रोजन. 2 4 8 था, कितना यूज हुआ? 6, यहाँ पे 3 था इसलिए 6, तो H2 निकल जाएगा. डाइबोरेन, डाइबोरेन इज अ प्रोड्यूस ऑन एन इंडस्ट्रियल स्केल बाय द रिएक्शन ऑफ BF3 विद द सोडियम विद सोडियम हाइड्राइड, दैट BF3 प्लस 6 NH, BF3 प्लस 6 NH. अगेन वही कि जो B है उसके साथ कौन आ जाएगा? हाइड्रोजन. तो बन गया क्या? B2H6. ये 6H किसके साथ चले गए? बोरेन बोरॉन के साथ. अब बाकी क्या बचे? Na, यहाँ से F, तो क्या बनेगा? 6 Na. इट्स अ डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन. डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन दैट मींस डाइबोरेन इज अ कलरलेस. डाइबोरेन का कोई कलर नहीं होता. इट्स अ कलरलेस हाईली टॉक्सिक गैस विथ अ बॉइलिंग पॉइंट ऑफ 180 केल्विन. डाइबोरेन कैचेस द फायर स्पॉन्टेनियसली. अगर उसको खुला रखते हो तुरंत क्या कैच कर लेगा? फायर. एंड व्हेन एक्सपोज्ड टू एयर, दैट मीन्स कि इट रिएक्ट्स विद द एयर एंड बर्न आउट. इट बर्न्स इन अ ऑक्सीजन रिलीजिंग एंड एनोमियस अमाउंट ऑफ दी एनर्जी. ऑक्सीजन के प्रेजेंस में बर्न करेगा और एनोमियस अमाउंट ऑफ हीट क्या करेगा? रिलीज करेगा. दैट इज B2H6 प्लस O2 कन्वर्ट्स इन टू B2O3 प्लस 3H2O. इसका हाइड्राइड और सॉरी ऑक्साइड बोरन का. इन विच हाउ मच हीट लिबरेट? 1976 किलोजूल पर मोल. अगर एक B2H6 एक मोल B2H6 बन होता है तो 1976 किलो जूल एनर्जी मिलता है. मोस्ट ऑफ द हायर बोरेन्स आर ऑल्सो स्पॉन्टेनियसली फ्लेमेबल इन अ एयर. बोरेन्स आर रेडली हाइड्रोलाइज इन अ वाटर या तो फिर बाय वाटर एंड गिव्स विच एसिड. वापस वही B2H6 व्हेन रिएक्ट्स विद दी 6H2O दैट कन्वर्ट्स इनटू BOH थ्राइस. एक बी को कितने ओएच की जरूरत है? 3. वैसे कितने बी थे यहाँ पे? 2. तो कितने ओ एच की जरूरत पड़ेगी? 6. 6 OH के लिए 6H2 ऐड किया, दैट इज 6H एंड 6OH. वैसे माइनस प्लस के साथ आता है. देन तो ए आ गया 2BH BOH थ्राइस और 6H+ में से 6H2 में से 6OH माइनस तो निकल गया. किसके साथ? B2H6 के साथ. अब बाकी कौन बचा? 6H यहाँ से और 6H यहाँ से. ए 6H माइनस हो गए और ए प्लस कंबाइंड हो गए 6H2. डाइबोरेन अंडरगोज द क्लेवेज रिएक्शन. क्लेवेज मतलब ब्रेक करना विद द लुईस बेस टू गिव बोरेन एडक्स लाइक अ BH3L. जैसे कि B2H6 प्लस 2NME मिथाइल ग्रुप है. NME का मतलब होता है ऐसा NCH3 CH3 CH3. इज दिस CH3 विच ग्रुप? मिथाइल. कौन सा ग्रुप है? मिथाइल. ओके, ट्राई मिथाइल एमाइन नाम होगा इसका. क्या नाम होगा? ट्राई मिथाइल एमाइन. एन यानी एमाइन फंक्शनल ग्रुप. अगर IUPAC नेम बोलना है तो दिस इज द मिथेन एमाइन. इतने को बोल सकते हैं मिथेन एमाइन. तो एन मिथाइल एन मिथाइल तो हम बोलेंगे एन एन. ऐसा नंबर की जगह पे क्या आएगा? NN. NN डाई मिथाइल, ये दोनों के लिए मिथेनेमाइन. NN डाई मिथाइल मिथेनेमाइन. ओके, ये नेम हो गया. दैट इज ऑफ ऑर्गेनिक सेक्शन. अभी के लिए आप याद रखोगे एमी मतलब विच ग्रुप? मिथाइल ग्रुप. अब B2H6 जो है ना, दैट्स कन्वर्ट्स अगेन BH3. ये BH3 जो है वो B2H6 क्यों बना था?
टू मोलस्क कंबाइंड क्यों हुए थे? बिकॉज ऑक्टेट कंप्लीट नहीं था. क्या कंप्लीट नहीं था? ऑक्टेट. नाउ इस नाइट्रोजन के पास कितने इलेक्ट्रॉन है? पांच. आउट ऑफ देम एक दो और तीन यूटिलाइज हुए, अभी भी कितने बाकी है? तो वो B2S6 को ब्रेक करेगा, क्लेवेज यानी कि ब्रेक होना ऐसा था ना B, तो ये बॉन्ड ब्रेक होगा. अब ए अपने इलेक्ट्रॉन किसको दे देगा? बोरॉन को. दैट्स व्हाई NMe3. एन अपने इलेक्ट्रॉन किसको देगा? बोरॉन को, BH3 को. ऐसे कितने मॉलिक्यूल है? BH3 इधर और 2 NME इधर, तो कितने मोल्स मिलेंगे? 2 मोल्स BH3 NME, जस्ट सिमिलर टू BH3 NH3. आया था ना अभी ऐसा एरो करके, वही का वही है. बट H3 की यहाँ पे H3 की जगह पे कौन सा ग्रुप है? Me. Now B2H6 plus 2CO, तो वहां पे क्या बन जाएगा? अगेन BH3 डॉट CO. ऑक्सीजन अपने इलेक्ट्रॉन किसको देगा? बी को, बोरॉन को. रिएक्शन कार्बन नहीं देगा, कार्बन चार हाइड्रोजन होते हैं, सॉरी चार बॉन्ड बना सकता है, तो उसका तो कंप्लीट ही है. ओके, कार्बन देगा, दैट्स व्हाई माय मिस्टेक, क्योंकि कार्बन मोनोऑक्साइड है ना, तो सिर्फ सी डबल बॉन्ड ओइस है, तो कार्बन के पास भी अभी बचे हुए हैं 2 इलेक्ट्रॉन. कार्बन के पास टोटल कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? 4. कितने होते हैं? 4. तो उसमें से 2 ने बॉन्ड बनाया, कितने बाकी बचे? 2. तो वो देगा. चलिए, CO2 होता तो नहीं देता, क्योंकि CO2 में कार्बन के चारों के चारों इलेक्ट्रॉन, चारों के चारों इलेक्ट्रॉन यूटिलाइज हो जाते हैं. रिएक्शन ऑफ एमोनिया विद दी डायबोरेन, एमोनिया दैट मीन्स NH3, ऑलरेडी वी लर्न ना, अभी देखा था हमने. डायबोरेन गिव्स दी B2S6 टू NH3. बोरेन तो रहेगा B2S6, वो अपने एमोनिया के N के 2 इलेक्ट्रॉन लेके उसके साथ भी बॉन्ड बना देगा, दैट्स व्हाई इट्स अ 2 NH3, व्हिच इज फॉर्मुलेटेड एज, इट्स अ केमिकल फॉर्मूला. उसका स्ट्रक्चर फॉर्मूला क्या होगा? तो BH2 NH3 ट्वाइस BH4. अब देखो ये BH3 बनेगा तो सही, लेकिन ए अपना एक हाइड्रोजन प्लस इसको दे देगा, क्या बन गया वो? ओके, हाइड्रोजन माइनस देगा, दैट्स माय मिस्टेक, हाइड्रोजन माइनस देगा, तो वो क्या बनेगा? BH4 माइनस. और ए देने के बाद ये क्या बनेगा? BH2 प्लस. नाउ इस BH2 प्लस के साथ कौन कंबाइंड हुआ? NH3 ट्वाइस एज अ न्यूट्रल. न्यूट्रल यानी कि वो तो सिर्फ अपना इलेक्ट्रॉन देने का काम कर रहा है. ओके, नॉर्मली अगर BH3 होता तो भी तो एक NH3 अटैच हो ही रहा है ना. अब तो वो क्या हो गया है? BH2, और इलेक्ट्रॉन भी उसने क्या कर दिया? लूज कर दिया. एंड दैट्स व्हाई वापस एक दूसरा NH3 क्या कर सकता है? उसमें अटैच हो सकता है. एंड दैट्स व्हाई BH2 के साथ कितने NH3 आए? 2 आए. इसने अपना H- BH3 को दिया था, तो वो क्या बन गया? BH4-. समझ में? ऐसा फॉर्मूला होता है. फर्दर हीटिंग, अगर ज्यादा हीटिंग करते हो देन इट्स अ कन्वर्ट इन बोरेसिन. किसमें कन्वर्ट करेगा? बोरेसिन. बोरेसिन इज B3N3H6. इट्स जस्ट लाइक बेंजीन. बेंजीन जो होता है ना, वो ऐसा होता है सब जगह पे, CH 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 CH, एंड दैट्स व्हाई इट्स अ C6H6 C6H6. आया समझ में? दैट इज बेंजीन. ओके, तो बेंजीन ऐसा होता है CH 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 CH. अब क्या करना है? बेंजीन में से सी सी सब निकाल के BN BN, तो 3 B 3 N आ गए, बॉन्ड बन जाएंगे ऐसे, और बाकी सब जगह पे H H H H H. तो ये बना आपका वॉट? B3. 3 B थे 3 N, और H कितने थे? सब जगह पे H थे, तो H तो 6 हो ही गए, 3 B और 3 N. ओके, दैट इज नोन एज बेंजीन. आता है ऑर्गेनिक में, कार्बन एंड हाइड्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड, हाइड्रोकार्बन ऑर्गेनिक. बट यहाँ पे बोरोन एंड नाइट्रोजन तो ऑर्गेनिक है ही नहीं ना, एंड दैट्स व्हाई इट इज नोन एज इनऑर्गेनिक बेंजीन. इन द व्यू ऑफ इट्स रिंग स्ट्रक्चर ऑल्टर विद द BH NH ग्रुप. एक BH ग्रुप, फिर NH ग्रुप, फिर BH ग्रुप, फिर NH ग्रुप. जहां से स्टार्ट होता है वहां पे खत्म हो जाता है. दैट मीन्स रिंग स्ट्रक्चर. विच स्ट्रक्चर? जो समझा उसका रिएक्शन है. B2S6 डायबोरॉन का अमोनिया के साथ रिएक्शन करते थे ना, देन यू गेट दिस वन. बट उसके लिए अभी एक्सप्लेनेशन दिया था ना, एक BH3 अपना हाइड्रोजन माइनस दूसरे BH3 को देगा, तो क्या बन जाएगा? BH4-. BH4-, और BH2 बचा, वो दो अमोनिया के साथ कंबाइंड होगा, तो BH2 NH3
टू प्लस जब हीट देंगे देन इट इज कन्वर्ट्स इनटू B3N3H6, ओके, जो इनऑर्गेनिक बेंजीन बना, प्लस कितने हाइड्रोजन रिमूव होगा, 12, 12H2 रिमूव होगा। द स्ट्रक्चर ऑफ डायबोरन इज शोन इन द फिगर, ये रहा डायबोरन एल्यूमिनियम AlCl3 जैसा ही है, ओके, और दिस वन इज हियर। देन वैसे ए डार्क बॉन्ड आना चाहिए, ए डार्क बॉन्ड होना चाहिए, फिर ऐसे बोरन अपने ऐसे ये दोनों के बीच में ऐसे बॉन्डिंग होता है, बट कौन सा डार्क है, इधर ही डार्क है तो ये डॉटेड, ए डार्क है तो डॉटेड, ये कंटिन्यूसली चेंज होता रहता है, दैट्स व्हाई सब कैसे ड्रॉ कर लिए डॉटेड। द फोर टर्मिनल और द फोर टर्मिनल हाइड्रोजन एटम्स एंड द टू बोरॉन एटम्स लाइन इन अ वन प्लेन, टोटल फोर टर्मिनल एटम है, 1, 2, 3 एंड 4, देन और ये जो दो बोरॉन एटम है टोटल कितने हुए, 6, ये सिर्फ एक ही प्लेन में रहते हैं, एंड देर आर द टू ब्रीचिंग हाइड्रोजन एटम, और ये जो दो हाइड्रोजन एटम है वो ब्रिजिंग हाइड्रोजन एटम, दोनों एटम को कंबाइन करने का काम करते हैं, देखा, इसके साथ इसके साथ ये इसके साथ इसके साथ। द फोर टर्मिनल BH बॉन्ड्स आर रेगुलर टू सेंटर टू इलेक्ट्रॉन बॉन्ड, वाइल टू ब्रिज BHP बॉन्ड्स आर डिफरेंट एंड कैन बी डिस्क्राइब्ड इन टर्म्स ऑफ 3 सेंटर टू इलेक्ट्रॉन बॉन्ड्स एज शोन इन दी फिगर। देखो चार बॉन्ड जो है ना, द फोर टर्मिनल बॉन्ड ये वाला BH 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 BH, फोर टर्मिनल बॉन्ड्स आर रेगुलर, वो कैसे है, रेगुलर टू सेंटर टू इलेक्ट्रॉन बॉन्ड्स, उसमें दो सेंटर है और कितने इलेक्ट्रॉन है, टू इलेक्ट्रॉन बॉन्ड्स है, बट दूसरे बॉन्ड कौन से है, ये वाला ब्रिज बॉन्ड BHB। देखो ये टू सेंटर है, एक और एक दो, एक और एक दो, एक और एक दो, एक और एक दो, बट ये जो ब्रिजिस है ना वो 3 सेंटर है, 1 2 3, 1 2 3, तो जो ब्रिजिस है वो BHB बॉन्ड्स है, एंड दे हैव दे कैन डिस्क्राइब इन टर्म्स ऑफ व्हाट, 3 सेंटर और 2 इलेक्ट्रॉन बॉन्ड, बॉन्ड्स के अंदर तो दो ही इलेक्ट्रॉन आएंगे ना, तो आगे 2 सेंटर 2 इलेक्ट्रॉन था, बट अभी कुछ जो मैंने लास्ट में बताया वो 3 सेंटर 2 इलेक्ट्रॉन, ओके, सेंटर कौन से 3 हुए, BHB, लाइकवाइज बोरॉन ऑल्सो फॉर्म्स स्पीसीज सॉरी सीरीज ऑफ हाइड्रोबोरेट्स एंड मोस्ट इंपोर्टेंट वन इज अ टेट्राहेड्रल BH4-, टेट्रा दैट मच दैट आयन नाम होगा उसका, टेट्रा एच की जगह पे आएगा हाइड्राइडो और बोरेट्स, बोरोन का बोरेट्स, जब नेगेटिव आयन होता है ना तो 8 लग जाता है, किसमें, कॉम्प्लेक्स में, ओके, वो नेचर वो रूल्स है, IUPAC नोमेनक्लेचर का रूल्स है, जब नेगेटिव आयन होता है तो मेटल को 8 लगता है और फिर उसके बाद उसका ऑक्सीडेशन नंबर आता है, बट यहाँ पे लिखा नहीं है, तो -1 × 4, -4 ऊपर जाएगा, +4, +4 -1, +3, 13 ग्रुप का एलिमेंट है तो +3 तो दिखाएगा ना, इसीलिए इसमें बोरेट के बाद क्या आना चाहिए, +3, जस्ट लाइक वो एक एल्यूमिनियम वाला था उसमें +3 आया था लिख के। ऑफ द सर्वल मेटल्स आर नॉन एंड देन लिथियम एंड सोडियम टेट्रा हाइड्रोबोरेट्स हाइड्राइडोबोरेट्स ऑल्सो नॉन एज अ बोरोहाइड्राइड्स आर प्रिपेयर्ड बाई द रिएक्शन ऑफ मेटल हाइड्राइड्स विथ अ बोरॉन, मेटल हाइड्राइड का रिएक्शन किसके साथ करेंगे, बोरॉन, जैसे कि मेटल में लिथियम और सोडियम हो तो सोडियम लिथियम दे दो तो लिथियम हाइड्राइड प्लस डाइबोरेन इट गिव्स LiBH4, अभी आया था ना लिथियम बोरोहाइड्राइड, और अगर सोडियम लेते तो क्या बनेगा, NaBH4, सोडियम बोरोहाइड्राइड, तो लिथियम बोरोहाइड्राइड और सोडियम बोरोहाइड्राइड कैसे बनते हैं, मेटल हाइड्राइड का रिएक्शन किसके साथ करना है, डायबोरेन के साथ, बोथ LiBH4 एंड NaBH4 आर यूज एज अ विच एजेंट, अभी बोला था मैं रिड्यूसिंग एजेंट, LiLH4 आया था ना अभी आगे रिडक्शन के लिए, तो दे एक्ट एज अ रिड्यूसिंग एजेंट, और ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में सबसे ज्यादा यूज होते हैं, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में जब रिडक्शन रिएक्शन यूज करते हैं तो सबसे ज्यादा यूज होते हैं इन ऑर्गेनिक सिंथेसिस एंड दे आर यूजफुल स्टार्टिंग मटेरियल फॉर द प्रिपेयरिंग अदर मेटल बोरोहाइड्राइड्स, NaBH4 एंड LiBH4 इज यूज एज अ स्टार्टिंग मटेरियल, दूसरे बोरोहाइड्राइड्स फाइंड करने हो जैसे AlBH4 फाइंड करना हो बनाना हो तो लिथियम से स्टार्ट हो सकता है, लिथियम या NaBH वाला लेके मेटल डिस्प्लेसमेंट करवाया जाता है, लिथियम निकाल के एल्यूमिनियम डाल सकते हैं, देन कोई डाउट, यूज ऑफ बोरोन एंड एल्यूमिनियम एंड देयर कंपाउंड्स,
Boron being extremely hard refractory solids of high melting point, low density and वेरी लो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी फाइंड सम मैनी एप्लीकेशन. काफी सारे एप्लीकेशन उसके हैं, जैसे बोरॉन फाइबर्स आर यूज इन मेकिंग द बुलेट प्रूफ वेस्ट एंड लाइट कंपोजिट मटेरियल फॉर विच एयरक्राफ्ट. द बोरॉन B10 आइसोटॉप हैज अ हाई एबिलिटी टू ऑब्जर्व द न्यूट्रॉन्स एंड देयर फॉर मेटल बोराइड्स आर यूज इन विच इंडस्ट्री, न्यूक्लियर इंडस्ट्रीज एज अ प्रोटेक्टिव शील्ड एंड कंट्रोल रोल्स. जब न्यूक्लियर रिएक्टर के अंदर चैन रिएक्शन चल रहा होता है तो उसमें वो जयहो वाला स्कीम चलता है. जयहो मूवी देखा है? लास्ट में कौन सा स्कीम आया था? एक का हेल्प करो उसको बोलो तीन को करे. तो वहां पे न्यूक्लियर रिएक्टर में हम एक न्यूट्रॉन बम्बार्ड करते हैं तो वो एक ही रिएक्शन में तीन निकलते हैं. अगर वो तीन बम्बार्ड हो जाएंगे तो 9 निकल जाएंगे. अगर ऐसा हो गया तो रिएक्टर फट जाएगा. रेट ऑफ और ग्रोथ ऑफ न्यूट्रॉन वी आर गोइंग टू यूज कंट्रोल रोड्स. वो कंट्रोल रोड बनाने में कौन यूज होता है? बोरॉन. बोरॉन एब्जॉर्ब द न्यूट्रॉन. द मेन इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन ऑफ द बोरेक्स एंड बोरिक एसिड. बोरेक्स पढ़े थे ना, ना टू बी चारों साथ दस पानी पी गो, दैट इज बोरेक्स. एंड बोरिक एसिड H3BO3 अदरवाइज BOH3 भी चलेगा. इज इन द मैन्युफैक्चरिंग ऑफ हीट रेजिस्टेंस ग्लास विच इज नोन एज पायरेक्स ग्लास, ग्लास वूल एज वेल एज फाइबर ग्लास. ग्लास वूल इज अ वन टाइप ऑफ फाइबरस मटेरियल बट इट प्रोटेक्ट द हीट ट्रांसफर सिस्टम. कॉटेक्ट कंडक्शन नहीं होने देता है, दैट इज नोन एज ग्लास वूल. टच हो जाता है ना, बहुत इचिंग करता है. देखा है? मैंने भी मेरे इंजीनियरिंग लेवल में कहीं नहीं देखा. मैं ये कंपनी में प्रोडक्शन इंजीनियर के तौर पे काम कर रहा था ना, वहां पे मैंने एक प्रोजेक्ट देखा था उसको. बोरेक्स इज ऑल्सो यूज एज अ फ्लक्स फॉर द सोल्डरिंग मेटल्स एंड फॉर हीट स्केचिस एंड स्ट्रेन रेजिस्टेंस ग्लेज्ड कोटिंग टू अ अर्थ सॉरी अर्थन वेयर एज वेल एज अ कंस्टिट्यूएंट्स ऑफ द medicinal soap, medicinal soaps. An aqueous solution of orthoboric acid is generally used as a mild antiseptic. Okay, chapter number 16 of 12th standard. The 12th ka last chapter mein wapas padhoge aap. Orthoboric acid is used as an antiseptic, mild antiseptic. Okay, aluminum is a bright silvery. Okay, wo use hota hai again, wo bhi bata deta hu. Eye drops mein. Orthoboric acid use hota hai kaha pe? Eye drops mein. एल्यूमिनियम इज अ ब्राइट सिल्वरी व्हाइट मेटल. इट हैज अ हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ, इसीलिए वायर बनाने में यूज होता है एल्यूमिनियम. इट हैज अ हाई इलेक्ट्रिकल एंड थर्मल कंडक्टिविटी. वायर्स में अगेन यूज होता है ड्यू टू द कंडक्टिविटी. और थर्मल कंडक्टिविटी की वजह से मॉम यूज करती है खाना बनाने में. ऑन वेट टू वेट बेसिस द इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी ऑफ एल्यूमिनियम इज ट्वाइस दैट ऑफ द कॉपर. ओके, जितना कंडक्टिविटी चाहिए उतने कंडक्टिविटी के लिए कॉपर 10 किलोग्राम हो तो सामने एल्यूमिनियम 5 किलोग्राम ही होगा ड्यू टू द लाइट वेट. ओके, तो वेट बेसिस पे उसका कंडक्टिविटी ज्यादा है. एल्यूमिनियम इज यूज्ड एक्सटेंसिवली इन इंडस्ट्रीज एवरीडे लाइफ. इंडस्ट्रीज में लाइट वेट बनाने हो ऑब्जेक्ट तो एल्यूमिनियम ही यूज होगा. बट हाँ, आप बोलोगे कि सर तो फिर कॉपर क्यों यूज करते हैं? बिकॉज एनर्जी लॉस ज्यादा हो जाता है एल्यूमिनियम में, कॉपर में कम यूज होता है. देन इट फॉर्म्स एलॉय विद द कॉपर, मैंगनीज, मैग्नीशियम, सिलिकॉन एंड जिंक. Aluminum and its alloys can be given shape of pipe, tubes, rods, wires, plates, foils, etc. Aluminum foil आपने देखा होगा for packaging भी और foods. Therefore, find use in a packaging, utensils making, construction, aeroplane and transportation industries. Construction में आपने देखे होंगे aluminum sections. Section लगाने के लिए aluminum strip लगा के दरवाजे भी बनाते हैं. Then, the use of aluminum and its compound for a domestic purpose is now reduced considerably because of their toxic nature. वो सबको पता नहीं होता है, वो toxic रहता है. That's why उसका use धीरे-धीरे क्या हो रहा है? Reduce हो रहा है.